हेलो गाइस, मेरा नाम है वैभव। तो आज हम खेलने वाले हैं ग्रैंड चैप्टर 2। ये देखो, ये गया ये टकला। ये देखो, छोले छोले। तो गए हम बाहर निकलते हैं। तो देखते हैं इनमें क्या है। ओह वाह, स्टन गन। चल अबे टकले का सिर खोलते हैं। अबे टकले, ग्रैंडपा, ओ ग्रैंडपा, कहाँ हो ग्रैंडपा, ओ ग्रैंडपा, मेरा बाहर आना। नहीं आ रहे हो? चलो मैं ही आ जाता हूँ। ग्रैंडपा चेकिंग कैमरास। गाइस, ग्रैंडपा गए हैं सिक्योरिटी रूम में कैमरा चेक करना। चलो हम तो चलते हैं बाहर, हमें किसी का डर तो है नहीं। टकले से कौन डरेगा? आजा ग्रैंडपा। हाँ हाँ, आजा ग्रैंडपा। सिक्योरिटी की दे दो। चलो हाँ। तो चलिए ऊपर चलते हैं। अभी ग्रैंडपा सो चुके हैं। आज हम करने वाले हैं हेलीकॉप्टर से। यहाँ पे क्या है? पैडलॉक की। ओके ओके। ये देखो ग्रैंडपा की फोटो। छोले छोले। अरे ग्रैंडपा, ओ ग्रैंडपा, ग्रैंडपा। ये देखो ग्रैंडपा सामने जा रहे हैं। ओए, तो ग्रैंडपा खत्म हो चुके हैं। मर चुके हैं। यहाँ पे तो कुछ नहीं है ना भाई? तो वहाँ पे स्टन गन उठा लेते हैं। अच्छा, और पीस ऑफ पिक्चर वहाँ डला है। चलो अब मैं अभी आता हूँ। ये पीस ऑफ पिक्चर यहाँ डला है। लास्ट है ये उठाता हूँ मैं। यहाँ पर ड्रॉप किया रेंच। ओके, ये किया यहाँ से पानी बंद। अब हम चलते हैं स्टन गन उठाने।
अभी चिंतन को अरे ग्रैंडपा, अरे जिंदा नहीं हुआ अभी तो। अरे चिंतन को डॉक्टर मिल चुका है यहाँ पे। मेरे को तो स्किप करो। तो हम चलते हैं ऊपर। इसमें क्या है, यहाँ पे डोर लॉक पड़ा हुआ है। ओ ग्रैंडपा अभी नहीं आए हुए हैं। ओ यहाँ पे क्रोवर मिल चुका है हम लोगों को। चलो एक बार ग्रैंडपा को बुलाते हैं। ग्रैंडपा के कान में ये देखो तेरे ज़्यादा टकले। चल ये देखो ये मर चुके हैं। अच्छा ये उठाते हैं और ये चलते हैं ऊपर। इधर में लगेगा। ये ड्रॉप किया यहाँ पे। अच्छा वेपन की मिलेगी क्या? मिल जाए तो बढ़िया यार। ये मिल चुकी है वेपन की। चलिए अब हम गन आगे लाते हैं। बेबी स्पाइडर, अरे ओ बेबी स्पाइडर मेरा बाहर आना। बेबी स्पाइडर, अरे आजा भाई, आजा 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 मेरे भाई। अरे कौन है भाई? कौन है तो? ग्रैंडपा, अरे ओ ग्रैंडपा आ जाओ, मैंने बेबी स्पाइडर को मार दिया है। ये देखो ये ग्रैंडपा आ चुके हैं और ये जा रहे हैं सोने। अभी हम इनको सोते सोते मारेंगे। ये देखिए, अरे ग्रैंडपा वहाँ क्या करने जा रहे हो ग्रैंडपा? अरे ओ ग्रैंडपा, अरे पीछे तो देख लो। मैं फिर रुक गई थी। अरे जवान, नीचे दो बुलेट नीचे होती हैं। हाँ देख ले भाई, देख ले। तो ये देखिए ग्रैंडपा आ चुके हैं और ये लो पार्ट से हेडशॉट 2.5 मिनट के लिए जा चुके हैं। तो हम अपना सारा काम कर लेते हैं। यहाँ से ये उठाते हैं जल्दी से और जल्दी लेके चलते हैं ऊपर। जब तक ग्रैंडपा जिंदा होते हैं, जब तक ग्रैंडपा जिंदा होंगे तब तक हम ये सब कर लेंगे। ये डाला इसमें। अब जल्दी से लेके आते हैं अपनी हम शॉटगन। वन मिनट सेफ की और ले लूँ। देखते हैं सेफ के में क्या मिलता है हमें। जल्दी ऐसे तो फिर इसको अपने रूम में रख के आते हैं जल्दी से और अपनी गन लेते हैं। अभी इसमें एक बुलेट बची हुई है। ग्रैंडपा देखें तो हम ठोक देंगे। ग्रैंडपा, अरे ओ ग्रैंडपा। तो ये देखिए ग्रैंडपा आ चुके हैं। हेलो, बाय बाय। चलिए सबको हम लोग अपना काम कर लेते हैं जल्दी।
की यहाँ लगाते हैं, फिर ये लेके आते हैं दूसरी। ये लगा दी, अब लगाते हैं लास्ट। ग्रेनेड पा मेरी कटिंग प्लायर्स कटिंग प्लायर्स को काम होते तो इसमें भी डाल देते हैं। हम बदना का होते इसमें डाल देते हैं गैसोलीन ऑयल। अरे एक गैसोलीन में फुल टैंक हो गया। वाह वाह ग्रैंडी गैंग का वाह वाह डेवलपर भैया, क्या गेम बनाया। एक ही गैसोलीन में पूरा काम हो गया। शिट माय शॉटगन। ओके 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 ग्रैंडपा, इसमें देखते हैं इसमें क्या है। कटिंग प्लायर्स लाना पड़ेगा। चलिए फिर ग्रैंडपा को मार देते हैं ऊपर। तो ये देखिए ग्रैंडपा ये कैमरा चेक कर रहे हैं। अभी उन्हें देंगे फट से हेडशॉट। ये देखिए ये हम ही देख रहे हैं ऊपर। हाँ ग्रैंडपा हमें देख रहे थे, सीधे तो हो जाओ। तो चलिए जल्दी से कटिंग प्लायर्स ले लेते हैं यहाँ से और सिलेंडर लगा के वो हस्बैंड को निकालते हैं जल्दी। यहाँ से मेरा, अरे शिट ये हमें चाहिए ही नहीं। तो जल्दी हम चलते हैं अब। और हमें क्या चाहिए अब, नीचे चलते हैं पैडलॉक की लेके। ये नहीं खोला ना अभी मैंने, हेलीकॉप्टर की। वाओ आई लाइक इट। हेलीकॉप्टर की मिल चुकी है और हमें चाहिए वो डक्ट टेप बस। जल्दी चलते हैं, अपनी गन उठाते हैं, जो ग्रैंडपा भी मार देंगे हमें। वाओ लाइक इट। अरे ओ ग्रैंडपा आप मत आइए, मैं डक्ट टेप लेके भाग रहा हूँ। आपकी मुझे ज़रूरत है ही नहीं। बाय। तो चलो चलते हैं। कर लिया हेलीकॉप्टर से मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए बाय।